हेलो दोस्तों, अगर आपके मोबाइल के स्पीकर में पानी घुस गया हो या हवा या धूल हो या मिट्टी हो, कुछ भी घुस गया हो जिसकी वजह से स्पीकर जाम हो गया है, इस आवाज़ नहीं आ रहा हो क्लियर, तो आपके लिए एक सबसे बढ़िया वेबसाइट लाया हूँ जो कि स्पीकर के अंदर का पानी हो या धूल हो या मिट्टी कोई भी चीज़ को हटा देगा। बहुत ही तगड़ी चीज़ है। वेबसाइट का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो जाके वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डायरेक्ट यहाँ आ सकते हैं और इसका यूज कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको यहाँ पर आना है, उसके बाद यहाँ आपको ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको कुछ करना नहीं है, बस ये पानी वाला है, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऐसी आवाज़ आएगी, ऐसा लगभग आपको 5 मिनट मिनिमम करना है। इसके बाद आपको ऐसे ऐसे करने के बाद अपना आवाज़ को फुल बढ़ा देना है। फुल बढ़ाने से ये होगा ना कि जितनी प्रेशर होगी, पूरी प्रेशर से पानी हो या धूल सब बाहर हो जाएगा। बहुत ही तगड़ा चीज़ है भाई, बहुत ही तगड़ा। एक बार यूज़ करिए। अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव थोड़ी सी भी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर